भाई कितना टाइम लगेगा इसको सही होने में? भाई तुम्हारे सामने ही कर रहा हूँ। तुम एक काम करो, मुझे पानी पिलाओ थोड़ा, मुझे बड़ी प्यास लग रही है। नहीं भाई, मैं नहीं जाऊंगा, मम्मा ने मना करा है। किसी अनजान शख्स को घर में नहीं छोड़ता अकेला। भाई हर किसी को एक जैसा नहीं समझते। तुम एक काम करो, पानी लेके आओ, जब तक मैं तुम्हारी एलसीडी सही कर रहा हूँ। हाँ भाई, बात तो सही कर रहे हैं आप 1 मिनट रुके, मैं पानी लेके आता हूँ। हाँ जाओ, पानी लेके आओ। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। मम्मा, चोरी हो गई है। एलसीडी वाले भाई एलसीडी चोरी करके ले गए। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।